Recording in progress. So what we are talking about, that we'll copy it and paste it, and after that we will press end, and after ending we'll use the wr command for building it. So now after this we will see that now the two departments are communicating with each other. So first I ping this other department PC. So Twenty dot three. So the other see, now the departments are communicating. You see, the replies is going on. Now in the different department, the reply is going on. You see that 20.3, we ping this from this system to this system, and they are both on the different. They are both on the different department. But now these two departments are communicating with each other. See, this is the concept of the inter-VLAN. So through inter-VLAN concept, what we will do now, what in the VLAN concept we have seen that the two different networks are what we have divided them into two departments, and the two departments systems didn't communicate with each other. But using this inter-VLAN concept, what we will do, that you see the two departments are now communicating. So same as that, if you check from this system also, then ping 192.168.10.3. You see the replies is coming, that they are communicating with each other. One thing this I have not discussed with you also, that first time, you see, when the communication is started first time, there is the request timed out. First time it is showing request timed out. It is for the ARP, address resolution protocol. I will discuss it when our classes will go on. In that time, in this networking concept, the IP configuration concept will come. And this protocol, address resolution protocol, I will discuss about that. Because for the address resolution protocol, the first time it is showing request timed out. But after that, from here, you can see that it is what? All the replies are coming. So when the first time the communication is made, then first the communication should be made. So in this time, it is shown the request timed out. But after the communication is made, then
it is showing the that the total packet is transferring. Okay, clear to everyone? It is clear. Afrin, Dolly, Golden. Yes, sir. Yes, okay. Sir. Tomorrow, what? Yes, sir. Okay. Sir, notepad में जो code लिखा है वो दिखाइए ना एक बार. अच्छा दिखा दे notepad का. ये देखो बट ये टोटल कोड एक जगह में नहीं, ठीक है, मतलब ये जो कोड है ये कोड स्विच के लिए है, ये कोड भी स्विच के लिए है, और ये कोड जो था ये कोड मेरा राउटर के लिए था. ओके, हम ऐसे लिखे थे. कई जगह में कोई प्रॉब्लम होना तो करो तुम लोग, उसके बाद हम देखेंगे, ठीक है. तो इसलिए हम है, कोई जगह में कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे पूछना, हम देखने के लिए टाइम दिए हैं. ओके, दस मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं, ठीक है. So now it is 340 and in 350, from 350 I will check it. Okay, so from 350 I will check one by one's output. सर कोड थोड़ा नीचे वाला कोड दिखाई ना स्लाइड करके इसके आगे का कहाँ पे सर. ओके ओके, हम तुमको विंडो खोल देंगे या तुम इधर से देखोगे टोटल कोड का विंडो. ठीक है सर, दिख रहा है. आज का लाभ हो गया ना, सॉरी मतलब और भी कुछ करवाइएगा. नहीं नहीं नहीं, ये इधर ही तक, ये एक ही है, पहले सबका देखने तो हम तो करा दे सकते हैं दो तीन. ठीक है सर, चेक करिएगा तो मेरा कर लीजिएगा. ठीक है, पहले कितने हम करने के. ठीक है ठीक.
सर राउटर का कोड पेस्ट कर रहे हैं उस टाइम इनवैलिड बता रहा है। राउटर का कोड पेस्ट कर रहे हो इनवैलिड। अच्छा ठीक है यस तुम रख दो, हम देखेंगे, रख दो हम देखेंगे। एक्सक्यूज मी सर, बोलो। सर आपने यहाँ पे इंट F03 और इंट F04 अलग अलग किया है, अगर उसको एक साथ करना चाहेंगे तो कैसे होगा? ये कॉमा देके कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं उसमें। इंट F0/3 कॉमा F0/4 ऐसे भी कर सकते हाँ हो, कि वो तो वो कर सेम में सकते ही है हो। ना। सेम ही हाँ है, हम अलग अलग करके दिखा है तुम लोग के, इसीलिए हम अलग अलग करके दिखा है। तुम एक साथ कर सकते हो F0/3 कॉमा F0/4 करके उसको विलियन 10 में, क्योंकि दो ही विलियन 10 में हो रहा है, तो तुम कर सकते हो उसको। हम अलग अलग करके दिखा है तुम लोग का समझने के लिए। और से हाइफन भी यूज कर सकते हैं। हाइफ़न भी यूज़ कर सकते हो, बट जब हम लोग कॉमा जब देते हैं ना कॉमा, क्योंकि ये ठीक है F03 उसके बाद F04 ऐसे आ गया तो ठीक है। ये भी हो सकता है कि हाइफ़न अगर सेम कॉन्सिक्वेंसेस में रहेगा, जैसे 03 04 है इधर, तुम हाइफ़न देके कर सकते हो। बट जब मानो कि ये वाला जो तुम्हारा F03 है, ये वाला F06 है, मानो ये वाला F05 है, F04 ये वाला है, तब क्या होगा? तब अलग अलग ये हम लोगों का इंटरफेस है, तब हम लोग कॉमा देके करते हैं। ये जैसे एकदम नंबरिंग जैसे सीक्वेंस ऑर्डर में है, बट सबका तो सिस्टम्स में हम बोले तो जी जिसका ये अलग हो सकता है इंटरफेस, तो इसलिए हम बोले कि जब कॉन्फिगर करोगे तो इंटरफेस देख के कॉन्फिगर करना। हम जो इंटरफेस यूज किए वही इंटरफेस तुम लोगों का सिस्टम में भी प्रेजेंट होगा, ऐसे बात नहीं, अलग भी हो सकते।
Okay, so the time is up. So now one by one, I will see the output. By calling out names, I will see the output. Okay, so first, I will stop the sharing. Now, Afrin, you can share the screen and show. I have given the permission. I have given the permission. So is it visible? Yes, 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 it is visible. Use any other systems, different department. No, not done because all the packets are lost. You see all the different departments you have sent. So why unreachable? Why it is showing unreachable? It is saying that unreachable host. Now first go tum ek kaam karo isme jao. First systems ke andar jao, configure kaise kiye the mujhe dekhna hai. First ek ek systems ke andar jana. कमेंट प्रॉम्प्ट को क्रॉस नहीं नहीं ऐसे नहीं आईपी कॉन्फ़िगरेशन में जाओ इसमें दिए थे 10.1 अच्छा ठीक है ओके इस सिस्टम्स में जाओ एक एक सिस्टम्स को देखते जाना थ्री उसमें 10.1 दिए थे ठीक है जाओ नेक्स्ट इसमें 20.1 ओके इसमें जाओ आईपी कॉन्फ़िगरेशन ठीक है ओके अब स्विच के अंदर जाओ स्विच के अंदर एंटर करो एरो को लेके एंटर करो enter en do enable command first enable okay ab o wala do sh vlan br show vlan br command vlan br I vlan br theek hai ek bar window ko leke side pe leke aao देख लेते हैं 10 में 20 FA02 था तुम्हारा दो इधर FA02 एंड FA01 अच्छा ओके FA नहीं नहीं उसको विंडो को खोलो स्विच का सो FA02 हाँ हाँ वो तो ठीक है देख लिए 3 4 5 6 है और ये वाला 02 तुम सेल्स में किए ठीक है और 01 वाला तुम मार्केटिंग में किए ओके ठीक है और अब इसमें जाओ तुम्हारा राउटर के अंदर राउटर के अंदर भी ऐसे एंटर करो देन EN हाँ देन SH शो IP इंट BR ये देखो तुम्हारा दोनों ही सेम हम इसीलिए बोल रहे हैं कि कोई दिक्कत हुआ था इसीलिए तुम्हारा कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है ये देखो 0/1 वो भी क्या है 0/1 और 0/0 दोनों ही एक ही आईपी डिफॉल्ट गेटवे में असाइन हो गया है देखे हो अब समझ में आया किसी लिए रिप्लाई नहीं आ रहा था इसको एक काम करो फिर नया करके कॉन्फिगर करो उसको एंड करो एंड करके फिर कॉन्फ़िगर जो है ना एंड करो हाँ देन एंटर अब थोड़ा प्रॉब्लम होगा ये क्या है तो हट ही नहीं रहा ये वाला प्रॉब्लम करता है
एंटर एंटर करो, अगर एंटर हो रहा है तो नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा कुछ है। फिर नया से तुमको कॉन्फ़िगर करना एक बार, नया करके पूरा कॉन्फ़िगर करना क्योंकि क्रॉस कर दो। एक काम करो, क्रॉस में जाओ, क्रॉस में जाके उसको ये कर दो, ये जो क्रॉस है ना ऊपर में डिलीट करने के लिए, तो राउटर को फर्स्ट एक बार डिलीट करके फिर ये करो, पुट करो उधर क्रॉस को। हाँ दूसरा और एक बार उसको पुट करना, डिलीट करो उसको। अब डिलीट राउटर को डिलीट करना, अभी नहीं होगा। नहीं ये तुम इसमें कम्युनिक ये करो, पहले एरो को क्रॉस को चेंज करो, मतलब डिलीट सिस्टम्स को चेंज करो पहले। वो इधर जाओ फर्स्ट, क्रॉस जो है क्रॉस के इधर राइट साइड में देखो एकदम, हाँ लेफ्ट साइड में ये वाला प्रेस करो। हाँ प्रेस किए तो आप कनेक्ट करो। ठीक है, अब इसके अंदर फिर राउटर के अंदर जाओ। एन एंटर ई एन एंटर, अब पूरा टोटल राउटर का कॉन्फ़िगरेशन जो है उसको कॉपी करो उधर से नोटपैड से। ये अब तुम चेंज अभी तक नहीं किए हो, चेंज करो इसीलिए तुम्हारा सेम हो गया है। ये जी 0/0 2 2 0 का होगा, ये 2 0 का होगा, इसीलिए तुम्हारा उस टाइम भी प्रॉब्लम हुआ था। और पहले नहीं नहीं एक बार पहले इसको देख लो कि वही इंटरफेस है, तो वही इंटरफेस है कि नहीं एक बार चेक कर लो। 0/1 एंड एफ ए 0/2 कोई इंटरफेस चेंज नहीं हुआ, ठीक है 0/1 एंड 0/0। ठीक है इसको कॉपी कर लो। एंटर करो, एंटर ई एन डी, हाँ एंटर। इसके बाद डब्ल्यू आर बिल्ड करो, कॉन्फ़िगरेशन सेव होगा। और वो कमेंट आईपी को देखने के लिए शो आईपी, हाँ अभी 0/0 में, हाँ अभी हो जाएगा, अभी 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 हो जाएगा, देखो करके देखो अभी। तो टाइम डाउट का है यार, देख रहे। फिर एक बार कोई दूसरा कोई सिस्टम्स में पिंग करो तो, मतलब 20.2 देके पिंग करो तो उस सिस्टम्स में क्या दिखाते हैं अभी।
नहीं होगा, ठीक है क्रॉस कर दो, मतलब फिर से तुमको ये करना होगा। अब डाउट इसमें स्विच के अंदर एक बार जाओ तो, और स्विच के अंदर फिर नहीं, वो वाला नहीं, तुम एंटर करो, एंटर करो, देन इसको यूज करो, SHVLAN BR। कॉन्फ़िगर ठीक ही है, ओके। अच्छा इधर देखो लेफ्ट साइड में जहाँ टाइम दिखा रहा है ना, टाइम टाइम 0058 टाइम दिख रहा है, उसके पास आओ, एक एरो दिखाएगा, एक एरो है उसके एकदम राइट साइड में, एक एरो है फास्ट फॉरवर्ड में, हाँ ये उसको प्रेस करो। उसको प्रेस करो तो एक बार। प्रेस तो किए हैं, दोबारा करें कर ठीक है, दी। अब दोबारा दोबारा करने के बाद एक बार देखो तो, अगर नहीं होगा तो नहीं, कम्युनिकेशन जो तुम कोई सिस्टम्स में जाके पिंग करो। पहले हो गया। हाँ टाइम अरे ये था, तुम आप पहले पहले टाइम होगा, वो वाला होगा क्यों नहीं, वो तो सेम डिपार्टमेंट को तुम किए थे तो सेम डिपार्टमेंट का था। हाँ, तो होगा। हम देखे हाँ, ये टाइम ये डाल। वाला, ये वाला एक काम करो, शायद इसलिए पूरा टोटल कॉन्फ़िगरेशन तो गड़बड़ हो गया, इसलिए शायद इसका गड़बड़ ये हुआ नहीं हो, क्या तो है? गड़बड़ मतलब एक बार में ना जो गड़बड़ हो जाता है तब ये फिर से नया करके करने से ना ठीक होता है, क्योंकि एक बार कॉन्फ़िगरेशन के टाइम में प्रॉब्लम हो गया तो प्रॉब्लम होता है, इसीलिए टोटल ना इसको डिलीट करके एक बार नया करके करना, तब देखोगे हो जाएगा, और ख्याल रखने करना। ओके तुम करो अभी इस टाइम में, तुम करते रहो, हम बाकी लोग का देख लेते हैं, तुम इस टाइम में करते रहो। ओके ओके नेक्स्ट डॉली, सर। हाँ बोलो। सो मेरा राउटर के कॉन्फ़िगरेशन में प्रॉब्लम आ रहा है। राउटर का कॉन्फ़िगरेशन कुछ गलत किए हो, हम समझ गए, उसका कॉपी में चेंज उस टाइम चेंज नहीं किए थे, तुम भी सेम मतलब ये नहीं कर नहीं जैसे सर, वो वो। चीज नहीं, स्टार्टिंग में ही जो होना मतलब ऐसे करेंगे ना, उसी में नहीं हो रहा, समझ नहीं आ रहा। वो कुछ कुछ इंटरफेस का नेम मांग रहा है, फिर पासवर्ड मांग रहा है, समझ नहीं आ रहा कि अच्छा क्या ठीक करें। है, हाँ देखेंगे, हम देख रहे हैं इसका, देखने के बाद तुम्हारा देखेंगे हम। ये देखो अब उसका उसका टाइम में इसको तुम्हारा हो गया था ये डॉली, तुम्हारा हुआ था। हेलो डॉली, सर इसमें राउटर का जो कमांड पेस्ट कर रहे थे उस टाइम मतलब रॉन्ग दिखा रहा, इनवैलिड दिखा रहा था राउटर। हाँ, हम समझ गए, तुम्हारा इंटरफेस अलग है, तुम्हारा उधर ही कोई गड़बड़ हुआ है, हमको समझ में आ गया, हम समझ में आया तो इसीलिए तुम्हारा उधर ही तो गड़बड़ होगा, तुम्हारा इंटरफेस, हम इसीलिए बोले कि इंटरफेस पहले अच्छे से चेक करो, तुम्हारा इंटरफेस अलग है, कोई बात नहीं, तुम इसको ये करो, तुम्हारा राउटर को थोड़ा इधर लाओ, राउटर को थोड़ा ड्रैग करो, दोनों इंटरफेस हम देख लेते हैं। एक देखो, एक है तुम्हारा 0x0x0 और एक है 0x0x1, ठीक है। अच्छा एफ ए 01 में 0x0 है और एफ ए 02 में तुम्हारा, उसको ड्रैग करके ही रखो तुम एक बार,
ठीक है, उसको ड्रैग करके देखो, नहीं तो हम समझ नहीं पाएंगे क्या है 0x0x0 और 0x0x1, 0x1 0x2 ठीक है। तुम ये जो राउटर कॉन्फ़िगरेशन जो था नोटपैड उसमें खोलो। हाँ नोटपैड में ओ वाला में तुम्हारा चेंज होगा। विंडो को थोड़ा साइड में लाओ, विंडो को थोड़ा साइड में लाओ, ये वाला नोटपैड का। हाँ देखो 0x0x1 इसमें तुम्हारा फर्स्ट वाला है, इसको ड्रैग करके रखो तो हम ये वाला ड्रैग करो तो एक बार राउटर का उसको ड्रैग करके ही रखना ठीक है, ड्रैग करके उधर ही रख देना। सो हाँ ऐसे ही रख दो। अब इंट उधर लिखो, इंट जी 0x1 की जगह लिखो जी 0x0x0 0x0x0 हाँ। और तुम्हारा आईपी एड्रेस उसमें 10 जैसे ऐड है ठीक है, और ये वाला होगा जी 0x0x1 ओके। अब इसको टोटल कॉपी करो। राउटर के अंदर जाओ, हाँ इसको इंटर करो। अब टोटल पेस्ट करो इसमें, देन एंटर एंटर एंडी एंड कमांड, और उसके बाद WR। अब कमांड दो sh ip int br 10.100 में पेस्ट हुआ और 01 उसका 20.001 में हो गया ओके। अब इसका राउटर का कॉन्फ़िगरेशन हुआ, सेम स्विच का कॉन्फ़िगरेशन भी तुम्हारा चेंज होगा। नेक्स्ट ये जो स्विच का कॉन्फ़िगरेशन है देखो, इधर तुम्हारा क्या है, तुम्हारा इंटरफेस है 0x1, 0x1 जो है 0x1 में विलन 10 है, ये मेरा 0x2 में विलन था इसीलिए हम लिखे थे, पर तुम्हारा 0x1 में विलन होगा 10। यस नहीं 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 0x0 नहीं, इधर देखो तुम्हारा क्या लिखा है 0x1 वही लिखना, हाँ वही लिखना, और ये वाला में क्या लिखा है 2, हाँ वही लिखो बस। अब इसको टोटल कॉपी करो फर्स्ट, इसका तुम अभी तक कॉन्फ़िगरेशन नहीं किए थे तो ये कॉन्फ़िगरेशन कर दिए थे पहले ठीक है। तुम इसके अंदर जाओ स्विच के अंदर, हम देख लेते क्या कि स्विच के अंदर जाओ, एंटर एंटर करके अब sh vlan br लिखो, sh vlan br अच्छा ठीक है, इसका कॉन्फ़िगरेशन नहीं हुआ है ओके। अब इसको टोटल config t लिखो, config t फर्स्ट config t क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाना है तो फर्स्ट config t लिखो। हाँ अब पेस्ट करो ठीक है, अब एंड कर दो end enter then wr ओके। अब फिर दो sh vlan br vlan br, अभी configured हो गया है ओके। इसको थोड़ा मिनिमाइज करो विंडो को, हाँ अब कोई सिस्टम से देखो, आप कोई सिस्टम से कम्युनिकेशन करने चाहो इसमें कमांड प्रॉम्प्ट में, ये दो वो दूसरा कोई डिपार्टमेंट का दो, 10 नहीं 10 तो सेम डिपार्टमेंट का है, 20.3 दो पापा।
ये देखो अब हो गया कम्युनिकेशन। फिर इसको अब दो, अब फिर इसको एक बार पिंग करो, देखोगे उस टाइम मेरा जो फर्स्ट हम बोले कि कम्युनिकेशन क्रिएट होने के टाइम में हम लोगों का क्या होता है, एक एस्टेब्लिशमेंट के लिए हम लोगों का लगता है, इसीलिए उस टाइम रिक्वेस्ट टाइम डाउट शो करते हैं। अब देखो रिप्लाई एक के बाद एक चला जाएगा, मतलब दूसरा डिपार्टमेंट कम्युनिकेट कर रहा है। हम इसीलिए बोले जब तुम करोगे ना इंटरफेस ख्याल रखना, क्योंकि इंटरफेस तुम्हारा इंटरफेस और मेरा इंटरफेस सेम नहीं है, ठीक है। हम इसलिए बोले कि डिफरेंट इंटरफेस हो सकते हैं, इसलिए हम जहाँ जो तुम्हारा इंटरफेस है उसके तरीके से तुम इंटरफेस में कॉन्फिगर करना, ओके। ये नेक्स्ट में भी ऐसे ही होगा, जब हम क्लास कराएंगे मेरा एक इंटरफेस दिखाएगा, तुम्हारा अलग दिख सकते है, बट उस इंटरफेस के हिसाब से कॉन्फिगर करना है मुझे, ओके। यस सर। ओके ठीक है, शेयर स्टॉप कर दो, शेयरिंग स्टॉप कर दो। हाँ सुचित्रा अब तुम जो बोल रहे थे दिखाओ। सर इज इट विजिबल? हेलो विजिबल, हाँ विजिबल है, विजिबल है सुचित्रा। हाँ सर इसमें देखिए मेरे को समझ नहीं आ रही कैसे क्या करें। अच्छा तुम भी तुमको तुम एक काम करो, उस राउटर को पूरा हटा दो, फर्स्ट डिलीट कर दो राउटर को, डिलीट करके नया करके राउटर को उधर दो, नया करके फिर राउटर को। बट हम कुछ नहीं किए थे मतलब। अच्छा हो जाते हैं कभी कभी, ये ऐसे हो जाते हैं, तो इसको हटा दे, इस राउटर को हटा दो, क्रॉस क्रॉस देके राउटर को हटा, देखो उधर क्रॉस है ऊपर में, उसको प्रेस करके उसको प्रेस करो बस। हाँ फिर अब नया करके ऐसे नहीं होगा, फिर तुमको फिर इसमें जाना होगा, फिर वो जो एरो बटन है देखो उस क्रॉस के पास भी जो एरो है, क्रॉस जहां से किए थे हाँ इस साइड में, फिर अभी क्या है डिलीट से तुम फिर इंस्टॉलिंग का मोड में चला हो बस। हाँ अब बनाओ,